दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ डिटॉल की मोम किट की अनबॉक्सिंग, जिसके बारे में मैंने आपको अपनी पहली वीडियो में बताया था कि आप इसे मात्र 19 रुपये में कैसे बाय कर सकते हैं। अब मैं इसका आपको लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ कि आपको ये 19 रुपये में कैसे मिलेगी। और ये मेरे पास आ गई है तो मैं इसका अब लाइव प्रूफ कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने 3 ऑर्डर प्लेस किए थे। चलिए शुरू करते हैं। भैया जल्दी से कर लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। मैंने यहाँ पे 3 ऑर्डर प्लेस किए थे, मेरे देखो तीनों डिलीवर्ड हो गए हैं। मैं अभी इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करता हूँ। देखते हैं कि इसमें आपको क्या क्या मिलेगा। सबसे पहले आपको इसमें एक यूजर मैनुअल मिल जाएगा, आप इसे पढ़ सकते हैं। यहाँ पे लिखा है इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। इसमें यहाँ पे लिखा है कि फ्लैट 20% ऑफ डिटॉल का। आप कोई भी प्रोडक्ट अगर अमेजोन से पहली बार के लिए खरीदते हैं या बाद में भी खरीदते हैं तो आपको इसका ये प्रोमो कोड यूज करके 20% उसको ऑफ मिल जाएगा। अगर आपको कोई भी चीज़ आप बाई करना चाहते हैं तो आप जल्दी से जाके इसका ऑफर का लाभ उठा सकते हैं अमेजोन से। देखिए आपको इसमें सबसे पहले मिल जाएगा लिक्विड हैंड वॉश 10 रुपीज़ वाला, और आपको ये मोब मिल जाएगा 10 रुपीज़ वाला, और इसमें आपको 3 प्रोडक्ट और मिल जाएंगे। इसमें ये आपको एंटीसेप्टिक लिक्विड मिल जाएगा, सैनिटाइजर मिल जाएगा और एक 10 रुपीज़ वाला सोप मिल जाएगा। इसका प्राइस 22 रुपीज़ है एंटीसेप्टिक लिक्विड का, इसका 77 रुपीज़ है सैनिटाइजर का, और इसका 10 रुपीज़। बाकी ये 10 रुपीज़ के हैं। मात्र 19 रुपये मिल रहा है यार। क्या मिलता है 19 रुपये में, ये तो देखिए आप। तो आप जल्दी से मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है पहली वीडियो का भी, कि आपको ये ऑफर कैसे कैसे अप्लाई करना है। और ऑफर अभी एक्टिव है। अगर आपको डायरेक्ट पता है कि कैसे करना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है डायरेक्ट डिटॉल की वेबसाइट का। आप वहाँ से जाके इसे जल्दी से जल्दी बाई कर सकते हैं। 19 रुपये में मिल रहा है यार। क्या मिलता है 19 रुपये में, जल्दी से जाके इसे आप अप्लाई कर लीजिए। यहाँ पे तीनों बॉक्स में सेम ही प्रोडक्ट है, आपको जल्दी से जल्दी आपके घर डिलीवर्ड हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक करके जाइएगा। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, और आप पास वाले घंटे को दबा दीजिए जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। धन्यवाद।